નમસ્કાર દર્શક મિત્રો, આજના અતિથિ કાર્યક્રમમાં આપનું સ્વાગત છે. અને આજના અતિથિ છે અમારા સિટી ન્યૂઝની અંદર. આજે અમારા અતિથિ બન્યા છે અમદાવાદ ડિવિઝનલ રેલવે મેનેજર શ્રી અરવિંદ ખરે. અરવિંદજી, આપકા સ્વાગત છે ઇસ કાર્યક્રમમાં. દર્શક મિત્રો, આપને બતાવી દઉં કે ગુજરાતી ભાષા ને એમને બોલવામાં થોડીક તકલીફ છે, અને હિન્દી ભાષી હોવાના કારણે આખો કાર્યક્રમની અંદર તેમની સાથે જે પણ વાતચીત થશે તે હિન્દીમાં થશે. અરવિંદજી, આપ મતલબ ખરેજી આપ ગુજરાતી થોડા બહોત બોલ લેતે યા નહીં? કે ગુજરાતી પક્કા? આપ કિતને ટાઈમ હો ગયા ગુજરાત મેં? આપ કરીબ 1.5 સાલ હો ગયા. તો થોડા બહોત કુછ કોન સે વર્ડ સીખે હોંગે? શું છે, સારું છે, ડંડા લેકે મારું છે, મજામાં છે? બહોત સમજ તો લેતે હી હૈ. ઓકે, સમજ મેં દિક્કત નહીં, લેકિન બોલને મેં થોડી હિચકિચાહટ હૈ, તો બોલ નહીં પાતે હૈ. બસ મજામાં છે તક. મજામાં છે. ઓકે, વો અચ્છા બોલતે હૈ. ખરેજી, 1.5 સાલ અહેમદાબાદ મેં આપ બહોત બડા આપકા કાર્યક્ષેત્ર ભી હૈ. કરીબન કિતને કિલોમીટર? કરીબ હમારા 1500 રૂટ કિલોમીટર હૈ. 1500 1500 કિલોમીટર. ઓકે, સો ઇતના સારા મોનિટરિંગ કરના એક મતલબ જવાબદારી હૈ, આપકે રિસ્પોન્સિબિલિટી કરના તો પડતા, લેકિન નહીં લગતા કે ઇતના બડા ઇલાકા ડિપાર્ટમેન્ટ કો કહી ઓર ભી થોડા ઇનકો છોટે કરને ચાહીએ થોડે, તાકિ પ્રોપર મોનિટરિંગ રખ પાએ આપ? હો પાતા હૈ પોસિબલ? હા, વો તો ઓર્ગેનાઇઝેશન હૈ, કરના કરના હૈ ઇસલિયે. લેકિન અગર ક્યા ચાહતે હૈ અંદર સે કિ ઇસકો અગર થોડા ડિવાઇડ ભી કર લે તો બેટર કોન્સન્ટ્રેશન હો સકતા હૈ? નહીં, દેખે એસા હૈ કે ડિવાઇડ ભી કર લે. અબ જૈસે હમારા એરિયા હૈ, એક એરિયા મેનેજર હમારા ગાંધીધામ મેં બેઠતા હૈ, ઓર જગહ જગહ એસએસ હૈ, તો એક ઓર્ગેનાઇઝેશન હૈ, કરીબ હમારે 20,000 કે કરીબ એમ્પ્લોઈઝ હૈ, તો ઓર્ગેનાઇઝેશન કે થ્રુ કરતે હૈ. અલ્ટિમેટલી કિસી કો તો એરિયા હેડ કરના પડેગા, તો ઓર્ગેનાઇઝેશન હૈ તો હો જાતા હૈ. અભી તો એ બલ્કે અહેમદાબાદ ડિવિઝન નયા ક્રિએટ હુઆ હૈ, પહેલે તો અહેમદાબાદ ડિવિઝન મેં ડિવિઝન નહીં, રાઈટ? સહી બાત. તો જો આપકા હિન્ટ હૈ ઉસ ડાયરેક્શન મેં હમ લોગ મૂવ કર રહે હૈ. ઓકે ઓકે ઓકે, ઉસકો થોડા ધીરે ધીરે બાયફર્ગેટ કરકે છોટા છોટા કરકે. ઓકે, ખરે જી ઇતને સાલો કા એક્સપિરિયન્સ ઓર અહેમદાબાદ મેં 1.5 સાલ, કેસે કમ્પેર કરતે આપ? અહેમદાબાદ કા 1.5 સાલ કેસા રહા? અહેમદાબાદ ડિવિઝન ને પિછલે 1.5 સાલ મેં કાફી તરક્કી કી હૈ. જબ મેં યહાં આયા થા 2003-2004 મેં, હમારા રેવન્યુ 700 કરોડ્સ થા. ઉસકે નેક્સ્ટ યર 2004-2005 મેં 1030 કરોડ્સ હુઆ, ઓર લાસ્ટ યર હમારા 1400 કરોડ્સ હુઆ. તો 2 યર્સ મેં હમારા રેવન્યુ ઓલમોસ્ટ ડબલ હો ગયા. ડબલ હો ચુકા. તો કાફી અચ્છા પ્રોગ્રેસ હો રહા હૈ, કાફી રેલવે મેં કાફી પ્રોગ્રેસ હો રહા હૈ. ઓર અહેમદાબાદ ડિવિઝન બનને સે ઇસ એરિયા મેં કાફી પ્રગતિ હુઈ. જૈસે કિ રેવન્યુ, ક્યોંકિ જો ઇકોનોમી હૈ, અગર હમારા ફ્રેટ મૂવમેન્ટ અચ્છા રહેગા તો ઇકોનોમી પે ડેફિનેટલી અસર પડતા હૈ. ઓકે, મતલબ ઇકોનોમી તો બડા, મતલબ આપકે 1.5 સાલ કે કાર્યક્ષેત્ર મેં આપને જો ભી રેવન્યુ થા, ઇનકમિંગ ઇનફ્લો થા, ઉસકો ડબલ અપ કર દિયા. વોટ્સ અબાઉટ ધ બેઝિક નેસેસિટી ઓફ પેસેન્જર્સ, ઉસમે ક્યા ક્યા ઇજાફા હુઆ હૈ? જો ઉસમે કુછ ઉનકો ફાયદા હુઆ યા રેવન્યુ બઢી હૈ, લેકિન જો તકલીફ હૈ થી વહી કે વહી હૈ? નહીં, દેખે જો તકલીફ હૈ પેસેન્જર્સ કી, વો તો દૂર કરના હમારા કામ હૈ. તો આપ પેસેન્જર્સ કો ક્યા ચાહીએ કે ભાઈ જબ પહેલે સ્ટેશન પે પહોંચે, સ્ટેશન સાફ સુથરા હો, રિઝર્વેશન મિલ જાય, ટ્રેન મેં બેઠે, ટ્રેન સાફ સુથરી, કમ્ફર્ટેબલ ઉનકી જર્ની, કમ્ફર્ટેબલ હો, કમ્ફર્ટેબલ જર્ની, વહાં ઠીક ઠાક પહોંચ જાએ, સેફટી પહોંચ, સેફલી પહોંચ જાએ. તો એક તો હમારા સેફટી રિકોર્ડ, પિછલે 1.5 સાલ મેં હમારા સેફટી રિકોર્ડ બહોત અચ્છા રહા, કોઈ ભી પેસેન્જર્સ કો કોઈ ખરોચ તક નહીં આઈ, કોઈ ઇન્જરી નહીં હુઈ. કેવલ એક ટ્રેન કા ડિરેલમેન્ટ હુઆ થા, ઓર વો ભી એક એમજી ટ્રેન કા ડિરેલમેન્ટ હુઆ થા જુલાઈ 2005 મેં, ઓર વો ભી બારિશ બહોત ભયંકર પિછલી સાલ બારિશ હોઈ થી, ઉસે સિંક હો ગયા થા. તો સેફટી વી હેવ નો પ્રોબ્લેમ. નાઉ ટ્રેન જો સ્ટેશન કી ક્લીનલીનેસ હૈ, ઇસ પે હમને કાફી કામ કિયા હૈ. આજકલ અહેમદાબાદ મેં મશીન ક્લીનિંગ મેં આને કે બાદ ઇન્ટ્રોડ્યુસ કિયા હૈ, ઓર કાફી સ્ટેશન સાફ સુથરા રહેતા હૈ. મેં એ નહીં કહેતા કે અબ કોઈ કામ કરની જરૂરત નહીં, જરૂરત હૈ, લેકિન કાફી કમ્પેર્ડ ટુ પ્રીવિયસ યર્સ યે થોડા ઇમ્પ્રૂવ હો રહા હૈ, ઇમ્પ્રૂવમેન્ટ હૈ. ઉસકે બાદ ટ્રેન્સ કી સફાઈ, ટ્રેન્સ કી સફાઈ કે લિયે હમને યુરેકા ફોર્બ્સ કો કોન્ટ્રેક્ટ દે દિયા. ઓકે, અબ અગર કોઈ અહેમદાબાદ સ્ટેશન પે જાય તો દેખેગા જો ભી ટ્રેન આતી હૈ, એ આર્મી ઓફ પીપલ ઇન ધ પ્રોપર યુનિફોર્મ વિથ પ્રોપર ઇક્વિપમેન્ટ વો જાતે હૈ ઓર સબ બાથરૂમ ઓર કોચેસ કી સફાઈ કરતે હૈ. જહાં તક રિઝર્વેશન કા સવાલ હૈ, એ કાફી બડી પ્રોબ્લેમ હૈ.
तो मेरी ये कोशिश रही है कि जिस ट्रेन में भी हैवी बुकिंग है उसमें मैं जहां तक हो सके एक्स्ट्रा कोचेस लगा रहे हैं। तो ये तो मैं नहीं कहूंगा कि प्रॉब्लम पूरी तरह सॉल्व हो गई है समर सीजन में और दुर्गा पूजा सीजन में, दिवाली में अभी भी प्रॉब्लम रहती है, लेकिन उसके अलावा प्रॉब्लम नहीं रहती। उसके अलावा जनरली आपको टिकट मिल जाता है, अब उतनी प्रॉब्लम नहीं है। और पर्टिकुलर आपने बताया कि डिरेलमेंट यानी जो सेफ्टी की बात, मैं सेफ्टी के साथ थोड़ा सेफ्टी और सिक्योरिटी साथ में ऐड करूं, तो अहमदाबाद रेलवे स्टेशन के बहुत सारे रेलवे प्लेटफॉर्म ऐसे हैं कि जहां पे एंटी सोशल एलिमेंट्स, बहुत सारी फरियादें भी पीरियोडिकली उठती रहती है। हर एक महीने में एकादा इंसिडेंट, एक इंसिडेंट ऐसा आता है जहां पे लगता है कि स्टिल रेलवे स्टेशन इज नॉट सेफ। और खास करके पिछले जो 7 से 12 नंबर के प्लेटफॉर्म है वहां पे एंटी सोशल एलिमेंट्स इतने ज्यादा है, जो इतनी बार कंप्लेन होने के बावजूद भी अगेन ये सिक्योरिटी का प्रॉब्लम वहीं का वहीं है। देखिए, पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो इस तरह के क्राइम्स हैं वो रेलवे के एरिया में पूरी तरह नहीं आते हैं। लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम अभी भी स्टेट गवर्नमेंट के पास है, जो गवर्नमेंट रेलवे पुलिस है, जो कि डायरेक्टर जनरल पुलिस के अंडर में उसमें आता है। आरपीएफ जो हमारे अंडर में, वो केवल उनका सपोर्टिव रोल है। और जहाँ तक इस तरह के इंस्टेंसेज है, बैग स्नैचिंग, पिक पॉकेटिंग, इस तरह के जो स्मॉल क्राइम्स थे उनकी काफ़ी हद तक नंबर कम हो गया है, परसेंटेज कम हो गया, परसेंटेज बहुत कम हो गया है। पूरी तरह तो नहीं गया, अभी भी होता रहता है, लेकिन कम हो जाना चाहिए। अभी एक हम लोगों ने नंबर 1 से नंबर 6 तक तो काफ़ी बहुत कम हो गया, क्योंकि वहाँ पे सीसीटीवी लगा दिया है। 7 से 12 नहीं लगाया, वो 7 से 12 अब हम लगाएंगे तो वहाँ से भी कम हो जाएगा। तो आप 7 से 12 कह रहे हैं, मेरे ख्याल से इसीलिए जितने क्रिमिनल्स हैं वो सब 1 से 6 से 7 से 12 में शिफ्ट हो गए हैं। तो अब यहाँ पे अगर सीसीटीवी लग गए तो उन्होंने अपना दायरा इलाका बदल दिया। हाँ, लेकिन 80% पैसेंजर्स जो हैं वो हमारे नंबर 1 से नंबर 6 से जाते हैं। व्हाट्स अबाउट 20%? हाँ, तो 20% भी होगा, तो 80% टैकल हो गया, वो 20% भी टैकल भी कर लेंगे, वो भी करेंगे। ओके, खरे साहब बातचीत हम जारी रखेंगे। दर्शक मित्रों, मिस्टर खरे साथ बातचीत चालू रह से, परंतु ले ली एक नाटक ब्रेक। Now, City Cable operators also provide instant broadband connectivity. Zamane se kadam aage. Zamane se kadam aage. Best service, best price. Zamane se kadam aage. City Broadband. Hamesha aapke saath chalta rahe. City Broadband. Zamane se ek kadam aage. एकदम स्वीटी नोक झोक थोड़ी खाटी थोड़ी मीठी सास बहु मलती ना हो पसंद घड़ी पन साड़ी नहीं पसंद मलती सास बहु माँ साड़ी खरीदता सासु ने वो खिलती लग्न सलामी नवी वैरायटी होश थी खरीदती लग्न प्रसंग माटे बनारसी घर चोड़ा पानेतरनी नवीज वेरायटी फैंसी वर्क वाली प्रिंटेड साड़ियों पंजाबी सूट ड्रेस मटेरियल्स अनोखी डिजाइन अने रंगों मा सास बहु साड़ी सिलेक्शन सुंदर नारी ने वधु सुंदर बनावे सास बहु सासु बहु ना संबंध मा मीठा स्वधारे सास बहु एसके कॉम्प्लेक्स कर्णावती होटल नी बाजू मा इंडिया कॉलोनी रोड बापूनगर अमदावाद। दर्शक मित्रों, फरी एक बार स्वागत है आपनो कार्यक्रम आजना अतिथि मा। अने आजना अतिथि छे हमारा अहमदाबाद डिविजनल रेलवे मैनेजर मिस्टर अरविंद खरे। खरे जी, हमारी बात हो रही थी सिक्योरिटी के मामले में। आपने बताया कि 7 से 12 में आप प्लान कर रहे हो सीसीटीवी का, लेकिन 1 से 6 में भी जो सीसीटीवी लगे हुए थे वो भी बीच में बहुत अरसे तक बंद भी रहे थे। मीन्स अगर मॉनिटर आपने लगा दिए तो भी उसका मेंटेनेंस या तो उसका जो रूम बना है वहां पे 24 आवर कोई स्टाफ रहे, तो क्या उसमें भी अभी भी स्ट्रीमलाइन नहीं हुआ ये? नहीं नहीं, एक तो 24 आवर्स वहां पे स्टाफ रहता है और इसके अलावा उसकी रिकॉर्डिंग होती है कंटिन्यूसली। हाँ, तो अगर कोई इंसिडेंट हुआ तो हम रिकॉर्डिंग से देख सकते हैं। अब
17 कैमरे लगे हैं टोटल। सिस्टम बंद होने की भी बहुत फरियाद आई थी बीच में। नहीं, सिस्टम बंद होने की प्रॉब्लम नहीं है। बीच में 2 दिन कंटिन्यू बंद रहे थे, और खास करके जो प्लेटफॉर्म पे ब्लास्ट हुए थे उसके 1-2 दिन बाद ही वहां पे चेक किए गए थे, तो सिस्टम प्रॉपरली वर्क ही नहीं कर रही थी। नहीं, जिस समय बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था उस समय तो ये कैमरे लगे ही नहीं थे। हाँ, उस टाइम डिमांड की गई थी कि ये होने चाहिए। हाँ, राइट। तो कैमरे तो उसके बाद ही लगे। तो उसको कैमरे लगाने में करीब 1 महीना लगा था, और उसके बाद उसको सेटअप करने में, क्योंकि पहले हम लोगों ने नंबर 1 पे लगाया था एज ए ट्रायल। तो जो आप बात कर रहे हैं कि कुछ दिन बंद रहे थे, उस समय की बात थी कि नंबर 1 पे हमने कैमरा लगाया एज ए ट्रायल, फिर हमने कहा अच्छा बाकी सब प्लेटफॉर्म पे लगा, तो उस समय की बात है। लेकिन जब से हमने 17 कैमरेज कमीशन किए हैं तब से कंटिन्यूसली काम कर रहे हैं। लेकिन मैं ये नहीं कहता कि कभी ऐसा नहीं हो सकता कोई खराब ना हो, कोई भी सिस्टम कभी भी खराब हो सकता है, तो दैट इज नो गारंटी। ओके, लेकिन वी हैव टू मेक ए रीजनेबल एफर्ट। तो 24 घंटे ये चालू रहता है, 24 घंटे स्टाफ रहते हैं, और 24 घंटे रिकॉर्डिंग होती है, तो कभी भी कोई इंसिडेंट हुआ हमेशा so पहले से तो अभी बेहतर है हालात की सिचुएशन ऐसी हो गई कि कभी भी कुछ भी हो तो हम उसके मतलब वहां तक पहुंच सकते हैं। एटलीस्ट वो सिस्टम तो लग गई है। भले रिकॉर्डिंग हो या वहीं पे कोई पर्सन वहां पे हाजिर हो या ना हो, लेकिन वो चीज हमें मिल तो पाएगी। राइट। पास होल्डर्स की वजह से बहुत सारे पैसेंजर्स परेशान होते हैं, जो रेलवे पास होल्डर्स होते हैं। स्टिल या रेलवे पास होल्डर या जो डेली कम्यूटर, डेली में उसकी बात करूं, डेली पैसेंजर्स जो पास होल्डर है डेली, तो उसको रोकने के लिए बहुत सालों से, क्योंकि कभी कोई बोल नहीं पाता, फैमिली के साथ कोई जाता है लेकिन वहाँ पे वो लोग बोले ये कोच में हम रेगुलर जाते हैं, आप इसमें बैठ ही नहीं सकते, तो उसको कैसे आप अभी तक स्टैंडिंग प्रॉब्लम, ये इतने सालों से। मेरे पापा भी ये बता रहे थे कि हम जाते थे तब भी ये होता था, मैं भी ये देख रहा हूँ। नहीं देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि अगर लोग कंप्लेंट नहीं करेंगे, वो उसको सहेंगे, तो ये कभी दूर नहीं होगा। मेरे पास पूरे 1.5 साल में केवल 1 बार कंप्लेंट आई, और उस समय मैंने स्टेशन से किसी ने मुझे फ़ोन किया कि इसमें यहाँ पर है, मेरा रिजर्वेशन है और मुझे ये नहीं जाने दे रहे हैं। मैंने कहा ट्रेन नहीं जाएगी जब तक ये लोग नहीं उतरेंगे। ओके, ट्रेन रुकी रही, उनको उतारा गया, 4 आदमी अरेस्ट हुए और तब ट्रेन गई। तो मैं तो गारंटी करता हूँ कि अगर कोई कंप्लेंट करता है, कोई उसको नहीं सहने को तैयार है, तो डेफिनेटली वी विल टेक एक्शन। तो अपने ऐसा भी कर सकते हैं ना कि आप वहाँ पे कोई होर्डिंग्स है वो भी लगाए, कि ऐसी कभी भी कुछ भी होती है तो आपका संपर्क नंबर भी कहीं दिया नहीं है कहीं प्लेटफॉर्म पे भी, कि ऐसी कोई भी दिक्कत हो सीधा DRM ऑफिस में कॉन्टेक्ट कर पाए। क्या बीच में भी जो ऑफिसर्स होंगे उनसे डरते रहते क्या? नहीं तो ठीक है, आप अब मैं आपके माध्यम से बता रहा हूँ कि मेरा मोबाइल नंबर है 9426415000। जिसको भी किसी तरह की भी कोई कंप्लेंट है कृपया मुझसे बात करें, मुझे राइटिंग में दे, और अगर वो अपना नाम गुप्त रखना चाहता है तो उसका नाम गुप्त रखा जाएगा। दर्शक मित्रों, आपे जो इतने प्रमाणे अहमदाबाद डिविजन માં જેટલા પણ રેલવે સ્ટેશન આવે છે એની કોઈ પણ કમ્પ્લેન હોય, ખરે સાહેબનું કહેવું છે કે આ કાર્યક્રમમાં હું અત્યારે જાહેરાત કરું છું કે કોઈ પણ ને કોઈ પણ જાતની રેલવે ડિપાર્ટમેન્ટની તકલીફ હોય તો એમનો નંબર કીધો 9426415000 94264 1564 15000। આ નંબર પર આપ ફોન કરી શકો છો ખરે સાહેબને, અને એમનું કહેવું છે કે જો કદાચ આપ નામ ગુપ્ત રાખવા માંગતા હો તો પણ તેની પૂરેપૂરી ખાતરી અત્યારે ખરે સાહેબ આ કાર્યક્રમમાં આપી રહ્યા છે। થેન્ક યુ વેરી મચ ખરેજી કે આપને મતલબ બહોત લોકો કો, ક્યોંકિ કઈ લોગ ડરતે હૈ દે મતલબ ઉનકો ભી એક ભરોસા નહીં હોતા હૈ કે અગર હમને બોલ દિયા યા રિટર્ન મે કમ્પ્લેન દિયા તો હો સકતા હૈ કે કહીં ઉસી ગ્રુપ મે સે જો આજુબાજુ કોઈ ઓફિસર સી, હર એક ઇન્સાન હર એક ઓફિસર અચ્છે નહીં હોતે, कहीं से बात लीक हो गई तो वो परेशान भी हो सकते, इसलिए आने से डरते शायद, क्यों नहीं आते ये लोग? नहीं डरने की बात नहीं है, लेकिन देखिए मेरा दो प्रॉब्लम तरह की, एक तो लोग सोचते हैं कि अरे ये तो चलता रहता है चलने दो, दूसरा ये सोचते हैं कि अरे कंप्लेंट करने से कुछ होता नहीं है। हाँ, क्या करेंगे कंप्लेंट करके। हाँ, लेकिन मैं ये आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि हम लोग सब कंप्लेंट सीरियसली लेते हैं, हर एक कंप्लेंट रजिस्टर होती है, उसका जवाब दिया जाता है, पहले तो इमीडिएटली मैं एक्नॉलेजमेंट भेजता हूँ, और उसके बाद जब उसका जो भी स्टाफ की गलती हो उसके खिलाफ एक्शन होता है, और फिर हम उनको जवाब देते हैं। अगर कोई ऐसी चीज़ हो जो हम जिसमें हमें कोई कार्रवाई करनी है तो वो कार्रवाई भी करते हैं, उनको बताते हैं।
तो हर एक कंप्लेंट को हम सीरियसली लेते हैं, प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट करते हैं और प्रॉब्लम को दूर करने की भरसक कोशिश करते हैं। खरे साहब, अगर इसके लिए आपने कंप्लेन बॉक्स जैसा कितने लगाए हुए अहमदाबाद रेलवे स्टेशन पे? देखिए, हर एक स्टेशन पे हमारा कंप्लेंट रजिस्टर है, तो जो भी कंप्लेंट करना चाहे वो जाए स्टेशन पे, स्टेशन वो कंप्लेंट बुक देगा और उस पे कंप्लेंट मिलना होगा उनको स्टेशन सुपरिटेंडेंट। हाँ। और कई जगह पे स्टेशन मास्टर, हाँ, जहाँ भी जहाँ पे स्टेशन मास्टर या स्टेशन सुपरिटेंडेंट, हाँ। इसमें से कोई भी दो पोस्ट में से कोई भी वहाँ पे जो हेड हो उस स्टेशन के, उनके पास जाके उनके पास उनको कंप्लेंट, हाँ। और उसपे कंप्लेंट रजिस्टर करके एक कॉपी वो ले जाएंगे, बाकी दो कॉपी वो रखेंगे, एक कॉपी स्टेशन पे रहेगी और तीसरी कॉपी हमारे पास आएगी। ओके, और हमारे एडीआरएम है वो इस बात के इंचार्ज है, उनका पब्लिक ग्रीवेंस ऑफिसर है, वो पब्लिक ग्रीवेंस दूर करना उनका काम है। टाइम टेबल में भी उनका टेलीफोन नंबर वगैरह सब दिया हुआ है, उनका डिजिग्नेशन नाम वगैरह सब दिया हुआ है। तो ये जो भी रजिस्टर रखा हुआ है उसमें अभी तक क्या आपके पास कोई फिगर है कि कितने करीबन कंप्लेंट्स आती होगी एक महीने में? करीब ऐसा समझिए 30 के करीब कंप्लेंट आती है हमारी पर मंथ। हाँ, पर मंथ 30 कंप्लेंट आती है अहमदाबाद डिवीजन से। ओनली 30 कंप्लेंट्स। अगेन इट प्रूव्स कि लोग कंप्लेन अगेन, ये बात ऐसी हो गई मेरी, कल भी परसों भी बात हो रही थी कि कंप्लेन नहीं आती है, इट डजंट मीन कि कंप्लेन नहीं है। बिल्कुल, मैं बिल्कुल एग्री। लेकिन कंप्लेन करने के लिए अगर जब उनको भरोसा मिलेगा कि हमारी कंप्लेन पे जब कुछ किया जाएगा, कुछ नोटिस करेंगे ऑफिसर्स, तब जाके वो कुछ खोलेंगे और खुल के कंप्लेन। बिल्कुल, तो इसीलिए तो मैं बताना चाहता हूँ, कंप्लेंट करिए, जो आपको दिक्कत है, जो आप चाहते हैं, जो सुझाव देना चाहते हैं जरूर बताइए। खरे जी, बहुत मतलब अच्छी बात बताई कि जिसको भी आना है डायरेक्ट आपके पास आ सकता है, और ये ऐसी बात बहुत कम ऑफिसर बोलते हैं, रियली हम अप्रिशिएट करते हैं। दर्शक मित्रों, बातों चालू राखीशू, रेलवे डिपार्टमेंट साथ जोड़ेली अलग अलग बातों, परंतु समय थयो छे एक ब्रेक नो, मळी एक ब्रेक पछी। City cable operators also provide instant broadband connectivity. Zamane se kadam aage. Zamane se kadam aage. Best service, best price. Zamane se kadam aage. City broadband. Hamesha aapke saath chalta rahe. City broadband. Zamane se ek kadam aage. લગ્ન પ્રસંગ માટે બનારસી ઘરચોળા પાનેતરની નવી જ વેરાયટી, ફેન્સી વર્ક વાળી પ્રિન્ટેડ સાડીઓ, પંજાબી સૂટ, ડ્રેસ મટીરિયલ્સ, અનોખી ડિઝાઇન અને રંગોમાં સાસ બહુ સાડી સિલેક્શન, સુંદર નારી ને વધુ સુંદર બનાવે સાસ બહુ, સાસુ વહુના સંબંધમાં મીઠાશ વધારે સાસ બહુ। એસકે કોમ્પ્લેક્સ કર્ણાવતી હોટલની બાજુમાં, ઇન્ડિયા કોલોની રોડ, બાપુનગર, અમદાવાદ। બ્રેક પછી આપ બધાનું સ્વાગત છે કાર્યક્રમ આજના અતિથિમાં। આજના અતિથિમાં અમારી સાથે છે खरे साहब। खरे जी, मैं बताऊं, एक बात और भी पूछना चाहूंगा, कंप्लेंस हो गई, नॉर्मल जो भी पैसेंजर्स अगर कंप्लेन लिखाते भी है तो क्लीननेस के लिए या कोई एंटी सोशल जो भी होंगे उनके लिए लिखाएंगे, लेकिन द बिगेस्ट प्रॉब्लम रेलवे में मुसाफरी करने वाला, चाहे उसने एक बार मुसाफरी की हो या महीने में 10 बार करता है, बोगस एजेंट, जो टाउटिस्म का प्रॉब्लम yes. है। और इनका वर्चस्व इतना बढ़ गया है कि कोई भी इंसान, मतलब जाओ, स्टार्ट हुआ बुकिंग का, उससे 15 मिनट में पैक हो गया। ये सिंडिकेट अभी भी काम कर रही है। देखिए, एक तो सबसे पहले मैंने क्या किया था कि एक तो जितने टाउट्स वहां पे नजर आते हैं हमारे रिजर्वेशन ऑफिस में अहमदाबाद में, उन सबको अरेस्ट करवाते हैं। किसी के पास बहुत सारे टिकट मिले तो उसको अरेस्ट करवाए। दूसरा मैंने किया कि एड्रेसेस चेक करवाए, और जितने फेक एड्रेसेस मिले उन सबको नोटिस दिया, और उन लोगों जिन लोगों ने उनसे टिकट लिया था उनको
अरेस्ट तो नहीं करवाया, हालांकि अरेस्ट करवा सकते हैं, लेकिन फैमिलीज थे इसलिए हमने कहा कि उनको पेनल्टी लगाई गई। ओके, तो सबसे पहले तो मेरी दरखास्त पब्लिक से है कि कृपया आप लोग इन टाउट से टिकट ना लें, क्योंकि मैं ये दोबारा करने वाला हूँ। अक्टूबर में होगा, आप फंस भी सकते हो वापस, अक्टूबर नवंबर में होगा। और अगर ये पाया गया कि आप लोगों ने टिकट टाउट से लिया है तो आप लोग प्रॉब्लम में आएंगे, पेनल्टी तो देनी ही पड़ेगी और अरेस्ट होने के भी प्रावधान हैं। दूसरा ये मैं कहना चाहता हूँ कि जो भी टाउट्स के बारे में इन्फॉर्मेशन हो कृपया मेरे साथ शेयर करें। सारी पब्लिक से मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे साथ शेयर करें, क्योंकि जितना मैं कर सकता था मैंने अपने लेवल पे किया है। अब सहकार चाहिए आप लोगों का। हाँ, करीब पिछले डेढ़ साल में कम से कम हमने 30-40 अरेस्ट टाउट्स के किए हैं, इंक्लूडिंग एक लेडी मिली थी जो कि टाउट करती थी। क्या बात है। हाँ, तो एक लेडी भी मिली, तो इसलिए मैंने तो अपने लेवल पे काफी कोशिश की है। लेकिन मेरा आप लोगों से दरखास्त यह है कि ये इनको बढ़ावा देती है पब्लिक, और टिकट्स अवेलेबल हैं, पहले से आप अपनी जर्नी प्लान करिए, पहले से लीजिए। जब हम देखेंगे कि किसी पर्टिकुलर ट्रेन में और कोचेज की जरूरत है और कोचेज चलाएंगे, जब हम देखेंगे कि स्पेशल ट्रेन की जरूरत है हम स्पेशल ट्रेन चलाएंगे। लेकिन आप लोग कायदे से जाके अपना वेटिंग लिस्ट में नाम तो डलवाइए। ओके, खरे जी आप टाउट्स के ऊपर ही पूरा जो ब्लेम लगा रहे हो और पैसेंजर्स के ऊपर जो टिकट लेने जाते हैं, लेकिन इतना बड़ा रैकेट रेलवे के ऑफिसर के सपोर्ट के बिना नहीं हो सकता। नहीं देखिए, इसमें रेलवे ऑफिसर का कोई रोल कहीं ना कहीं तो मिलीभगत होगी ना। नहीं, किस तरह से मिलीभगत होगी। अब आप देखिए, एक आदमी आया, उसने अपना रिजर्वेशन फॉर्म दिया, कहा ये 5 टिकट चाहिए, नाम है ए कुमार, बी कुमार, सी कुमार। मेरा जो विंडो पे स्टाफ बैठा है वो रिफ्यूज नहीं कर सकता, उसे टिकट देना है, तो उसने टिकट दिया। अब जो आदमी है वो जाके टिकट ब्लैक कर रहा है या खुद ट्रेवल कर रहा है, ये तो हम नहीं पता लगा सकते। तो इसलिए मैं इस बात से, अगर मुझे किसी पे शक होता है तो उसको तो मैं हटा देता हूँ, रिजर्वेशन सेंटर से हटा देता हूँ, लेकिन मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है कि आदमी उसको इनकरेज कर रहा है। अच्छा, वहां पर भी मैंने कैमरा लगाया हुआ है रिजर्वेशन सेंटर में, लेकिन अगर कोई डाउट आके एज एन ऑर्डिनरी पैसेंजर अपना टिकट मांगता है तो हाउ कैन आई रिफ्यूज इट। केवल मेरा यही है कि किसी आदमी के पास ए बंच ऑफ टिकट मिलते हैं तभी मैं उसको कह सकता हूँ भाई ये कौन है बताइए। लेकिन आपके ऑफिसर्स बहुत सारे उनको जानते भी है, चेहरे से जान लेते हैं कि ये इसी ग्रुप का आदमी है, बोगस एजेंट के, उनके साथ अच्छे मीठे संबंध भी होते हैं उनके। नहीं तो जो जान लेते हैं उसी के बेसिस पे 30-40 हमने अरेस्ट किया, जो हमें लगा कि हाँ भाई ये जो है शक वाला आदमी, उसको अरेस्ट कर लिया। लेकिन अब कुछ ऐसे स्टाफ हैं हमारे जो कि इन्वॉल्व हैं और उनके साथ उनकी मिली भगत है, तो हमें तो कम से कम नहीं मालूम। मतलब कोशिश आपकी जारी है कि ये जो गंदगी है उनको सफाई करने की, लेकिन वक्त लगेगा। अगर किसी को मालूम है मेरे स्टाफ के बारे में, रेलवे स्टाफ या रेलवे अफसर के बारे में, तो वो भी कृपया बताएं, जरूर बताएं। जरूर, ये अच्छी मतलब आपकी जो दिल की तमन्ना है कि जो भी हो सीधा मेरे पास आइए, कोई बैरियर नहीं है बीच में, आप सीधा आके बात कर सकते हो सीधा मेरे ऑफिस आए। और अंदर से वो तो है कि हम करेंगे, लेकिन अगेन आपके पास प्रॉपर इन्फॉर्मेशन भी आनी चाहिए। हाँ, प्रॉपर इन्फॉर्मेशन आनी चाहिए, क्योंकि कम से कम मेरे पास अभी ये इन्फॉर्मेशन नहीं है कि मेरा ये स्टाफ ये ऑफिसर इन्वॉल्व है। खरे जी ये बात तो हो गई। बहुत सारी नॉर्मल पैसेंजर्स जो भी तकलीफ उठाते या तो रेलवे में जो भी थोड़ा बहुत चलता है, लेकिन वेस्ट जोन इतना सारा रेवेन्यू जब कलेक्ट करता है, इनफ्लो इतना अच्छा है, फिर भी रेलवे बजट में वेस्ट जोन को कहीं ना कहीं साइड ट्रैक किया जाता है। मुझे मालूम है एक बीइंग टॉप ऑफिसर अब इसमें स्पेशल कमेंट तो नहीं कर सकते, लेकिन आपकी जो डिमांड होती है क्योंकि आप चाहते हो कि इसको बेहतर बनाए और बेहतर बनाए, अल्टीमेटली व्हाट यू वांट जस्ट फंडिंग ना। तो इतना अचीवमेंट करने के बाद जब आप बोलते हो डेढ़ साल में अगर आपने दुगना कर दिया इनफ्लो, फिर भी जब रेल बजट आता है उस वक्त वेस्ट जोन को कहीं ना कहीं अन्याय होता है, कभी ऐसा फील होता है जब रेल बजट देखने को बैठते हो आप? जहां तक नए प्रोजेक्ट का सवाल है, पालनपुर समाख्याली सेक्शन इस साल कमीशन हो रहा, उसमें इन्वेस्टमेंट हुआ 480 करोड़। मैं पर्टिकुलर अहमदाबाद मुंबई की जो ट्रैक की बात कर रहा हूँ, जो एक नया ट्रैक बरसों से डिमांड है, इतना सारा रश, मुझे मालूम है मैं छोटा था तब भी
उस वक्त कुछ दो या तीन ट्रेन चलती थी, उस वक्त भी टिकट नहीं मिलती थी। आज इतनी सारी ट्रेन चल रही है अहमदाबाद मुंबई के बीच में, फिर भी टिकट के प्रॉब्लम। तो एक ट्रैक एक्स्ट्रा होना चाहिए, डू यू फील दैट? नहीं, देखिए अभी ट्रैक नहीं होना चाहिए। यहाँ पर इस एरिया में 20,000 करोड़ से हम लोग एक नया ट्रैक डाल रहे हैं, ऑल टुगेदर नया ट्रैक डाल रहे हैं लुधियाना से लेके बॉम्बे तक। जो पास होगा पालनपुर, मेहसाना, सानंद, अहमदाबाद, सूरत, बड़ौदा, भरूच होके जाके जाएगा। जितनी गुड्स ट्रेन्स हैं वो सब उस पर डाइवर्ट हो जाएंगी। ओके, तो ऑलरेडी इतना बढ़िया ट्रैक बन रहा है और हैवी इन्वेस्टमेंट हो रहा है। तो जब ये बन रहा है कितना वक्त लगेगा? ये 2011 तक प्लान है। 2011 यानी वी होप के 2011 तक अहमदाबाद से मुंबई के बीच में जो ये प्रॉब्लम है, खास करके पैसेंजरों को रिजर्वेशन का, या तो ट्रेन बहुत कम पड़ दिया तो पैसेंजर्स ज़्यादा है, दोनों में से वो शायद सॉल्व हो सकते हैं। खरे जी, बहुत सारी बातें करनी है आपके साथ, इतने अनुभवी, इतने साल का एक्सपीरियंस, लेकिन वक्त के पाबंद है। ज़रूर आने वाले दिनों में जब भी वक्त मिलेगा, आपके पास वक्त होगा, ज़रूर हम बातें करेंगे रेलवे के बारे में और विषयों पर। जरूर दर्शक मित्रों, अहियाँ समय थी गयो छे छूटा पड़वानो। रेलवे डिपार्टमेंट एक एवं डिपार्टमेंट है कि व्यस्त, अने एमां खास करीने अहमदाबाद, अहमदाबाद डिविजन आटली व्यस्तता, ट्रेनों की आटली बड़ी फ्रीक्वंसी, परंतु तेने पण मैनेज करवामां खरे साहब महद अंशे सफल थयेला छे। अने घणा बधा प्रॉब्लम्स के जे 1.5 वर्षनी पहला हता, एमना कार्यकाळ पहला अने अत्यारे घणा बधा प्रॉब्लम्स सोल्व थई गया छे। परंतु फरी एक वार के आपने जो लागतुं होय के आना माटे काई पण सजेशन छे, सूचन छे, तो जरूर थी खरे साहब आज कार्यक्रम में डिक्लेर कर प्रमाण आप एमनो सीधो संपर्क कर सको। खरे साहब नो नंबर है 94262-4924-64-15000। फरी एक बार रिपीट करू छू, 94264-15000। दर्शक मित्रों, आशा राखी कि आपनी रेलवे की मुसाफरी कदाच खरे साहब की आ बातचीत पछी अने काई पण कम्प्लेन हो तो डेफिनेटली एमना थी सोल्व थी जैसे एवं आशा राखी छे। सिटी न्यूज ना आजना अतिथिमां फरीवार मळीशुं आवतीकाले एक नवा अतिथि साथे। त्यां सुधी मने अने खरे साहेबने रजा आपशो। नमस्कार।